दो संख्याओं का लासा 63 और उनका माशा 9 है। यदि एक संख्या 27 है तो दूसरी संख्या क्या होगी? दो संख्याओं का लासा दिया हुआ है 63 और उनका माशा 9 और एक संख्या 27 है तो दूसरी संख्या ज्ञात करना है। हम जानते हैं अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर महत्तम समापवर्तक इंटू लघुत्तम समापवर्तक, माशा इंटू लाशा। पहली संख्या दिया हुआ 27, दूसरी संख्या ज्ञात करना है x, माशा 9 और लाशा 63। x इजकल टू 9 इंटू 63 अपॉन 27, 9 तिया 27, 3 दूना 6, 3 कम 3 21, यानी कि दूसरी संख्या 21 आ गया। दूसरी संख्या 21 आंसर।